तो वही पहली बार हमारे विश्व गुरु ने मंदिर मस्जिद छोड़कर एआई समिट करवाया है, वो भी इंटरनेशनल लेवल का, जिसके सक्सेस में दिखाए गए हैं रोबोटिक डॉग्स। न्यूज में छपाया गया कि कैसे विप्रो और गिलगोटिया ने रोबोटिक डॉग्स बनवाए। अब जैसे ही बात बाहर आई तो पता चला कि भाई ये डॉग्स तो चाइना से खरीदे गए थे। चाइना वाले ट्वीट करके कहते हैं, अरे भाई इंडिया वाले हमारी रोबोटिक डॉग्स को अपना बताकर बेच रहे हैं। जिस देश के प्रधानमंत्री कहते हो कि हमारे यहाँ पे बच्चे बचपन में जब आई बोलते हैं तब से ही वो एआई सीख जाते हैं। हमारे यहाँ बच्चा पैदा होता है तो आई भी बोलता है, एआई भी बोलता है। वो इतना एडवांस हो गया। अब सोचो देश में एआई इनोवेशन कहाँ तक जा रहा है।